ತ್ಯಾಗ ಬಲಿದಾನದ ಸಂಕೇತವಾದ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ದಿನದಂದು ಹರಿಹರ ನಗರದ ಅಂಜುಮಾನ್ ಇಸ್ಲಾಮಿಯಾ ಈದ್ಗಾ ಮೈದಾನದಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಂ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ ಶಂಸದುದ್ದೀನ್ ಮೌಲಾನಾ ಅವರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ನಂತರ ಮಾತನಾಡಿದ ಅವರು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಒಂದು ಪಾರ್ಥಿವ ಶರೀರವನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗುವುದಕ್ಕೆ ವಾಹನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಸಿದರು ಸಮಾಜದ ಹಿರಿಯ ಕಿರಿಯ ಬಂಧುಗಳು ಸಮಾಜ ಸೇವಕರು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು ಸಮಾಜದ ಒಳಿತಿಗಾಗಿ ಸಮಾಜ ಸೇವಕ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮುಖಂಡರಾದ ಶ್ರೀಯುತ ನಂದಿಗಾವಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಅವರು ಒಂದು ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕೊಡುವುದಾಗಿ ಸರ್ಕಾರದ ಸವಲತ್ತುಗಳು ಕೂಡ ಒದಗಿಸಿಕೊಡುವುದಾಗಿ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದರು ಶೈಲೇಶ್ ಕುಮಾರ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಸಂಸ್ಥಾಪಕರು ಹಾಗೂ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮುಖಂಡರು ಆದ ಶೈಲೇಶ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರು ಸಹ ಒಂದು ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕೊಡುವುದಾಗಿ ಹೇಳಿದರು ಜರಿಕಡಿ ಕುಟುಂಬದ ನಗರಸಭೆ ಸದಸ್ಯ ಹಾಗೂ ಅಂಜುಮಾನ್ ಇಸ್ಲಾಮಿಯಾ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸದಸ್ಯರೂ ಆದ ಎಂಆರ್ ಮುಜಾಮಿಲ್ ಅವರ ಕಡೆಯಿಂದ ಐವತ್ತು ಸಾವಿರ ರೂಪಾಯಿ ಹಾಗೂ ಕಾಳಿದಾಸ ನಗರ ಮನ್ಸೂರು ಅಲಿ ಹತ್ತು ಸಾವಿರ ಹಣ್ಣಿನ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಬಷೀರ್ ಅಹಮದ್ ಹತ್ತು ಸಾವಿರ ನೀಡುವುದಾಗಿ ಹೇಳಿದರು ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಅಂಜುಮಾನ್ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಸೈಯದ್ ಏಜಾಜ್ ಅಹಮದ್ ಪ್ರಧಾನ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಆಸಿಫ್ ಜುನೀದಿ ಅಂಜುಮಾನ್ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸದಸ್ಯರುಗಳಾದ ಅಫ್ರೋಜ್ ಗೌಸ್ ನೂರುಲ್ಲಾ ಸಮಾಜ ಸೇವಕ ಸನವುಲ್ಲಾ ಇನ್ನು ಹಲವಾರು ಸಮಾಜದ ಮುಖಂಡರುಗಳು ಉಪಸ್ಥಿತರಿದ್ದರು उसके लिए स्टील साहब के जो फर्जर हैं उन्होंने करा के देने का वादा किया है इन वो भी मुकम्मिल करें करी करेंगे इन और इसके साथ साथ हमारा नेक्स्ट अजैम या आखिरी सफ़र की गाड़ी के साथ साथ बच्चों की जो तालीमी तरबियत के लिए और दूर दूर दराज से जो भी बच्चे आने वाले हैं इनके लिए गाड़ी का एम्बुलेंस दिया बैंक का इंतजाम कर रहे हैं इन थोड़ी दिन में इंतज़ाम हो जाएगा इन शो तीन अफराज में हमें आकर करने का जान किए हैं इन वो भी एक होना तो ज़रूरी है हरियाल के लिए जिनके अभी तालुक बहुत बड़ा हो गया है इसीलिए हमारा हमारी कोशिश है कि दूर और दराज से जो भी बच्चे आने वाले हैं इनके लिए सवारी का इंतज़ाम भी मुस्तिल करेंगे बोल के इतना में कहते हुए और जो भी हमारे अंजुमन के जो भी मेंबर्स हैं मैं इनका क्योंकि जो भी अब हमारे काम काज को हमारा साथ देते हुए अभी यह यहाँ पर भी बहुत सारे काम थे फैम नहीं था खाने नहीं थे और बच्चों को टॉयलेट की जरूरत थी लइटा की जरूरत थी जो भी जो जरूरत है वो ज़रूरत कर, पूरा करने में मेरे साथ में जो मिलकर मुझे साथ दे रहे हैं मैं इनका भी शुक्रिया अदा करते हुए और जो भी हमारे अजायम को साथ दे, दे रहे हैं मैं इनका दिल के गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ और तमाम शहर इस ईदलज के मौके पर शुक्रिया अदा करते हुए ईद की भर पर खुश मुबारकबाद पेश करते हुए मैं अपनी बात को खतल करता हूँ इस्लामिया के जिम्मेदारान जिम्मेदारानियत के तमाम आए हुए खा हमारे कांग्रेस के जो मशहूर मालूम जो सियासी लीडर हैं नवाज साहब सुरेश कुमार ये बहुत हमारे हमारेमंद हैं हमारे समाज से जुड़े हुए मुस्लिम समाज से इनका काफ़ी गहरा लगाव है और बड़ी खुशी भी इनकी बातें सुन करते हैं डॉक्टर शैलेष कुमार अपनी फाउंडेशन की तरफ से अंजुमन को जो भी जरूरत होगी मैं जहाँ तक मदद करना कर सकता हूँ करूँगा उनके वादा किए लिए और इसी तरह से हमारे श्रीनाथ संबंधी गाँव भी मुझे उम्मीद देख के वो हारे भी तो हरे के एम एल एसा ही है तो उनसे वो उनका हारना मेरे लिए हारना नहीं है मैं जितना ही समझता हूँ तो जिस हार हार तो बोल रहे थे मैं उनको बोला था कि आपको बबारक वादा की कि आप हरीत के एम जैसे हैं आपको तो लोगों में चल करके काम करना है कोई और मुझे बात नहीं कि सिर्फ तस्दीक के अंदर साठ हज़ार वोट उन्होंने हासिल किए कि बहुत बड़ा कारनामा है तो उन्होंने भी आज हमारे सामने वादा किया है हमें उम्मीद है कि हमारे अंजुमन इस्लामी हरीयत को जो ज़रूरत है वो मेन जो चीज़ें हैं हमारे शेर के नंदी गाँव डॉक्टर शैलेष कुमार को मैं ज़िम्मेदारी देता हूँ हमारे सदर साहब के बंदे से कंधा मिला करके काम को अंजाम दें खास करके एजुकेशन लाइन में हमें हमारी कौम को आगे लाना है हमारी कम्युनिटी के बच्चे एजुकेशन ना होने की वजह से दूसरे कामों में चले जाते हैं उनको वहाँ से वापस लाने के लिए एजुकेशन जरूरी है याद है तो उनको एम्प्लॉयमेंट चाहिए आप दोनों का इंतजाम करें गवर्नमेंट की जो स्कीम्स है लाइन और अंजुमन को सबसे पहले बस स्टैंड वाली डिग्री कॉलेज की जरूरत है हमारे अंजुमन को डिग्री कॉलेज दिलाएं और जो टेक्निकल कोर्सेस हैं जैसे आई टी है डिप्लोमा ये शार्ट टर्म कोर्स हैं ऐसे कोर्स का भी अगर आप यहाँ करते हैं तो हमारे मुसलमान बच्चे तीन साल में टेक्नीशियन भर के बारे में बताएंगे तो उससे हमारी कॉम को गौरत करने में हम लोगों को तो बहुत सहूलत होगी मैं नंदी से भी डॉक्टर साहब से भी गुजारिश करता हूँ कि इस काम में हमारे कॉम का आप ख्याल रखें हमारे सदर साहब का साथ दें और उम्मीद है कि हर जगह आप हमारे पर्सनल हमारा कोई बेटर नहीं पर्सनल हमारी कौम का मामला है हम कौम चाहते हैं कौम के ही आपके साथ हमारी तो दुआएं आपके साथ हैं आपको जहाँ हमारी जरूरत है मैं बहिस्तिया शहर रात के बारह बजे भी आप सबके साथ हूँ इन